गरम घी में कुटा हुआ अदरक को सेके, इसमें मिलाए अजवाइन, टेस्ट के अनुसार भी। थोड़ी देर के लिए गैस बंद कर देते हैं क्योंकि गैस जल ना जाए। इसमें मिलाएंगे अदरक, गुड़, इसको तब तक हम रहने देंगे गरम में जब ये गुड़ पिघल जाएगा। और गुड़ में ये अदरक और अजवाइन ये देखिए लपेटने लगा है। अभी जब गुड़ ठंडा हो जाएगा तो इसकी गोल गोल गोली बना लेंगे और इस गोली को खाइए। सर्दी जुकाम का रामबाण इलाज है। अब इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं, लौंग डाल सकते हैं, स्वादिष्ट भी कारगर भी। सीजनल सूप भी ज़रूर पिए। गर्म तेल में प्याज, लहसुन, अदरक, जीरा और हरी मिर्ची डालिए, गाजर डालिए, नमक डालिए और स्टीम होने दीजिए। इस मिश्रण को पीस के फिर इसमें पानी डाल के उबालिए। नींबू निचोड़ के, काली मिर्च डाल के इस जूस को सेवन करिए। तुरंत ही आपको सर्दी में आराम मिलेगा और स्वादिष्ट भी।